आपको सुबह उठते ही छींकें आती हैं, नाक बहती है, डस्ट एलर्जी से भी परेशान है, तो आज का वीडियो आपके लिए है। आज हम एक ऐसे आयुर्वेदिक फॉर्मूले के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है एलर्जी सफा, जो आपकी इस तरीके की सारी परेशानियों को दूर करेगा। सभी योग साधकों को मेरा नमस्कार, मैं आपका स्वागत करती हूँ योगा वेलनेस पर। आज हम जानते हैं सुपर आयुर्वेदिक फॉर्मूला एलर्जी सफा के बारे में, इसके क्या क्या फायदे हैं, क्या क्या इंग्रेडिएंट्स इसमें प्रेजेंट है जिसकी वजह से ये इतना यूजफुल है, इसको कैसे, कब और कितनी मात्रा में लेना है, ये सारी डिटेल्स आज आपको पता चलने वाली है। एलर्जी सफा 100% आयुर्वेदिक फॉर्मूला है, जो कि सुबह उठते ही छींके आना, बहुत सारी छींके आती है उठते ही, नाक बहना, डस्ट से एलर्जी होना, जो सीजन चेंज होता है तब जो आपको कोल्ड कफ की प्रॉब्लम्स होती है, साइनस की प्रॉब्लम है, इन सारी प्रॉब्लम्स में आपको हेल्प करता है। इसके अलावा हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। स्किन से रिलेटेड कोई एलर्जी है, जैसे स्किन रैशेस हो जाते हैं, एक्ने होते हैं, एक्जिमा का प्रॉब्लम है, इन सारी समस्याओं को भी एलर्जी सफा ठीक करता है और आपकी एनर्जी को भी मेंटेन करने में हेल्प करता है। अब बात करते हैं इसको कैसे लेना है। 1 टीस्पून सुबह, 1 टीस्पून शाम को आपको हल्के गुनगुने पानी के साथ लेना है। अगर हम इंग्रेडिएंट्स की लिस्ट देखें तो इसमें हल्दी, नीम की छाल, गिलोय, नागरमोथा, कुटकी, त्रिफला जैसे बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स प्रेजेंट है। जैसे हल्दी हमारा एंटी इंफ्लेमेटरी है और एंटीऑक्सीडेंट भी है। नागरमोथा में ऐसी प्रॉपर्टीज पाई जाती है कि वो एक्जिमा और एक्ने को कम करने में हेल्प करता है। इसी तरीके से गिलोय का पता है कि इम्यूनिटी बूस्टिंग का काम करता है। तो ये ओवरऑल जो आपकी रेस्पिरेटरी हेल्थ है उसे मेंटेन करने में और इम्यूनिटी को बूस्ट करने में काफी लाभदायक है। तो अगर आपको या आपकी जानकारी में किसी को इस तरीके की समस्याएं हैं, सीजनल कोल्ड कफ से परेशान है, जो भी मैंने बताया है इनमें से कोई भी समस्या है, तो आप या अपने जानने वालों को आप एलर्जी सफा रिकमेंड करें। इसे कंज्यूम करने के 20 से 30 दिन के अंतर ही काफी डिफरेंस देखने को मिलता है। ये सारी समस्याएं धीरे धीरे कम होकर खत्म होने लगती है। एलर्जी सफा का परचेज लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां क्लिक करके परचेज कर सकते हैं। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो और आपके लिए यूजफुल हो, या आपके परिवार में किसी को इसकी जरूरत है, दोस्तों में जरूरत है, तो इसको शेयर करके मेरे चैनल योगा वेलनेस को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें।